Good morning everyone, here I'm Ms. Rupam Bajpayee. In our today's class, we are going to complete our lesson, okay? So we have completed in the body parts, we have completed our body parts. First of all, what we completed, see here, there are the body parts, this we have completed in the beginning. And then after we have learned in this lesson, sense organs, you know? What we have learned? We learned sense organs in this lesson. And afterwards, after the sense organs, which sense organs we have learned? That were eyes, ears, tongue, nose, and skin. These we have learned. And then after here we have one exercise which is named Let's Answer. And there the question is, which body part is used to do the following? Which body part is used to do the following? मतलब इनमें से कौन सा body part है जो इन यहाँ पर कुछ exercises लिखी हुई हैं उनको करता है, ठीक है? And here's written, circle those that use sense organs. Circle those that use sense organ, और हमें उनको circle करना है जो कि sense organs use करते हैं. So first is their read, ठीक है? तो अब read कौन करता है? हम reading कैसे करते हैं? So here we read with our mouth. हम read किससे करते हैं? We read with our mouth. Reading किससे होती है? Mouth से. And circle those that use sense organs. And for reading, first what we need to see. Without seeing something, how can we read? अगर हम किसी चीज़ को देखेंगे नहीं, तब तक हम उसे read कैसे करेंगे? So without seeing something, we can't read. So as you can see here written, read. तो read हम किससे करते हैं? Mouth से. With our mouth we do reading. Next is written here, write. WRITE, write. Write का means क्या होता है? लिखना. And you know very well that with which body part we write? That is our hand. So we write here, hand. Okay? We write here, hand. Now next is written here, run. Run means क्या होता है? दौड़ना. So obviously for running what we will need legs. क्या हमें किस चीज़ का ज़रूरत होगा? Legs. So you write there, legs. Okay, understood, legs. Now next is smell a rose. Smell क्या होता है? Smell का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को सूंघना. Smell का मीनिंग क्या होता है? किसी चीज़ को सूंघना. So smell a rose. अब हम किसी चीज़ को सूंघेंगे कैसे? So we will smell with our nose. हम किस तरह से smell करेंगे? We will smell with our nose. So we will write here, nose. NOSE, nose. Done. That is how you also have to finish all these exercises which is given in the book. And in book only you will complete it. All the exercises which I'm saying to you to complete in book, that you will complete in book. No need to write in notebook, because notebook I am giving another work. Na? Now next is here, feel. FEEL, feel. अब फील हम किससे करेंगे? सो वी फील विद आर स्किन. जैसे यू कैन सी दिस हैंड, एंड इन दिस हैंड व्हाट आई हैव दिस वन पार्ट, दिस बॉडी पार्ट इज कॉल्ड स्किन. व्हाट वी कॉल दिस बॉडी पार्ट इज कॉल्ड स्किन. सो हियर यू विल फील स्किन. ओके, एस के आई एन, स्किन. मे बी बिकॉज ऑफ हेयर इट वॉज ऑलरेडी रिटन इन पेंसिल, सो आई एम गोना राइट इट हेयर सो यू कैन सी इट प्रॉपरली. ठीक है, आपको और अच्छे से दिखेगा इफ़ यू आर अनेबल टू सी इट. एंड ऑल्सो विद मी यू कैन राइट इन योर बुक ना. सो टेक योर बुक एंड राइट इट. वी डू रीडिंग विद आर माउथ, वी डू राइटिंग, वी राइट विद आर हैंड, वी रन विद आर legs, we smell a rose, we smell anything. ठीक है, there are many things ना. So all the things we smell with our nose. You just need to write it one time. I am writing it two times just because here was, I find that you may be unable to understand, so I'm writing it here again. Next is skin, SKIN, skin. Understood? Now here
let's move forward. Here what we have here growing up. What we have here, we have growing up. Growing up means क्या होता है? A baby grows into a child. मतलब when something, every single living things, ठीक है, living things, they grow. मतलब हर एक living thing जो होती है, living thing क्या होती है? The things which breathe, they move, they eat, they reproduce, all these things are the living things. And what living thing does? So living things, they grow. अब कैसे grow होगा? Like you all know that in your childhood, ठीक है, in your, you are already in your childhood, but when you were too young, ठीक है, आप और ज़्यादा छोटे थे, you all have seen small babies, है ना, you all have seen small babies, so after some time, they grows, their hands, their features, their body part, they all are growing, ठीक है, they all are growing, so that is called grow, मतलब किसी चीज़ का आगे बढ़ना, ठीक है, किसी चीज़ को बढ़ना, that is growth. उसको आगे बढ़ना, जैसे आपके हेयर्स, यू ऑल हैव सीन दैट योर हेयर्स, योर नेल्स, दीज आर द वेरी नॉर्मल थिंग्स ना, ये तो आप सभी ने देखा है कि आपके हेयर्स जो थे वो पहले बहुत छोटे थे, फिर थोड़े से बड़े हो जाते हैं. यू हैव सीन योर बॉडी दैट स्मॉल चिल्ड्रन दे हैव अ वेरी स्मॉल बॉडी इन शेप वाइज, आई एम सेइंग, हाँ, शेप में वो छोटा होता है, एंड देन आफ्टर सम टाइम इट ग्रोज, वो बड़ा हो जाता है. आप भी इसी तरह से बड़े हुए हो, एंड यू ऑल हैव सीन योर एल्डर्स, आपने अपने एल्डर्स को देखा है, दे आर ऑल्सो कीप ऑन ग्रोइंग, है ना, वो भी बढ़ते जा रहे हैं. सो दिस इज कॉल्ड ग्रोथ, इसी को हम बोलते हैं ग्रोथ. एंड एवरी मोस्ट ऑल द थिंग्स, ऑल द लिविंग थिंग्स, दे आर ग्रोइंग, ठीक है. सो हियर इज अ बेबी ग्रोज इन टू अ चाइल्ड. अ बेबी यहाँ पे कौन है? अ स्मॉल बेबी. यू कैन सी इन द पिक्चर ऑल्सो, देयर यू सी इन द पिक्चर, देन दिस वन इट्स अ स्मॉल बेबी, यू कैन सी. देन आफ्टर शी ग्रोज, ये ग्रो करती है, मतलब ये बड़ी होती है. देन शी बिकम अ टॉडलर, शी बिकेम अ टॉडलर, वो क्या बन गई? टॉडलर बन गई. लाइक हियर रिटन, अ बेबी ग्रोज इन टू अ चाइल्ड, एक बेबी जो है वो ग्रो करता है और क्या बनेगा? He will become a child. Then children grow to become adults. Children grow to become adults. Children grow. मतलब children जो है, children कौन होता है? You all are children. Children क्या है? बच्चे. Okay. And there one thing is written child and here is written children. What is the difference in this child and the children? So when we talk about one child, ठीक है? When we talk about one child, then we say child. When there are more than one, ठीक है, जब more than one मतलब ज़्यादा हो जाते, एक से ज़्यादा हो जाते हैं, ठीक है, then we call them children. It means it's a plural word, plural. Singular होता है जिसमें only one thing होता है, and plural is where more than one. So when there are more than one children, more than one, then we say children. Okay. When there's only one, तो हम क्या बोलेंगे? Child. When there's more than one, तो हम उसे बुलाएंगे children. So, a baby grows into a child. एक baby grow करके क्या बनेगा? Child. Then children grow to become adults. Children जो हैं ये grow करके क्या बनेंगे? Adults. This one picture you can see ना? This one picture is of an adult. तो जैसे आप मुझे ही देखते हो, या योर मदर, फादर, है ना, दे ऑल आर अडल्ट, मतलब वो फुली ग्रोन कर चुके हैं. सो जो ग्रो कर चुके होते हैं, टू देम वी कॉल देम अडल्ट. नाउ अडल्ट आर ग्रोन अप पीपल, अडल्ट आर ग्रोन अप पीपल, अडल्ट कौन होते हैं? दे आर ग्रोन अप पीपल, जो पीपल ग्रो कर चुके होते हैं, दे आर कॉल्ड अडल्ट. हियर इज रिटन ऑल्सो दैट अडल्ट आर ग्रोन अप पीपल, अडल्ट कौन है? दे आर द ग्रोन अप पीपल, मतलब जो ग्रो कर चुके हैं उनको हम क्या बुलाते हैं? अडल्ट. देर इज वन टाइम कम्स वेन द, जब आपने देखा होगा कि एक टाइम पीरियड के बाद हाइट्स जो होती है वो और नहीं बढ़ती है ना. अगर ऐसा होता कि ह्यूमंस और एनी लिविंग थिंग्स कीप ऑन ग्रोइंग मतलब वो बढ़ता हमेशा जा रहा है, ठीक है, जब वो हमेशा बढ़ता तो वो बहुत बड़ा हो जाएगा ना. इतना बड़ा थोड़ी ना आपने कभी देखा है. नो, सो देर इज़ अ लिमिट इन ग्रोथ ऑल्सो. आफ्टर सम टाइम ग्रोथ ऑल्सो स्टॉप्स, मतलब ग्रोथ भी कुछ समय के बाद रुक जाती है. And that is the
स्टेज वी कॉल इट अडल्ट्स. अडल्ट्स आर ग्रोन अप पीपल. अडल्ट्स कौन होते हैं? जो ग्रो कर चुके होते हैं. टू देम वी कॉल अडल्ट्स, जो ग्रो कर चुके होते हैं. नाउ देयर इज़ अ बॉक्स कॉल्ड डिड यू नो बॉक्स. वी शुड कीप आर बॉडी हेल्दी. वी शुड कीप आर बॉडी हेल्दी एंड क्लीन. हमें हमारी बॉडी कैसे रखनी चाहिए? सो वी शुड कीप आर बॉडी हेल्दी एंड क्लीन. हमें हमारी बॉडी कैसा रखना चाहिए? हेल्दी एंड क्लीन. ठीक है. अब देयर आर टू वर्ड्स, हेल्दी एंड क्लीन. ठीक है, तो क्लीन क्या होगा? क्लीन, वी ऑल नो, क्लीन आर बॉडी, बिकॉज व्हेन इट बिकम्स डर्टी वी नीड टू क्लीन इट. हम जैसे ही गंदे होते हैं हमें उसको साफ करना चाहिए. सो वी नीड टू कीप आर बॉडी क्लीन. नाउ द वर्ड केम हेयर हेल्दी. अब हेल्दी कैसे रखा जाता है बॉडी को? सो व्हेन यू ईट गुड फूड. What? When you eat good food. अब ये good food क्या हो जाएगा? When you are eating the food which is made by your mother in home. ठीक है, made by your mother sense, मतलब मैं क्या कहना चाह रही हूँ, in sense I am saying made in at your home, आपके घर पर बना हुआ खाना, that is we called healthy. अब even outside also there are healthy food, but what you are choosing over, हाँ, तो आप क्या चूज करोगे? वेन यू आर गोइंग आउटसाइड यू आर चूजिंग नूडल्स, पास्ता, यू आर चूजिंग समोसा, यू आर चूजिंग पैक्ड और सील्ड फूड, है ना? मतलब पैक्ड और सील्ड फूड क्या होगा? द फूड विच इज़ पैक्ड इन पॉलीथिन्स, लाइक देर आर लेज, देर इज कुरकुरे एंड मैनी मोर चिप्स आर कमिंग इन द मार्केट, दैट ऑल आर पैक्ड, सील्ड पैक्ड, है ना? जो सील्ड पैक्ड होते हैं वो सभी फूड अनहेल्दी फूड हो जाते हैं. कैसे हो जाते हैं? अनहेल्दी फूड हो जाते हैं. तो मैंने इसीलिए आपसे बोला दैट यू नीड टू ईट गुड फूड, गुड हेल्दी फूड, मतलब जो आपके घर पे अच्छे से आपके पेरेंट्स आपको बनाकर देते हैं, दैट इज़ गुड फॉर योर हेल्थ. सो यू शुड ईट दैट फूड, दैट आई एम सेइंग. हाँ, when you are going outside you can choose many other thing, like juices are there, salads are there, but what we all are attracted towards, matlab hum kis cheez ko zyada prefer karte hain, so that will be like there are samosa, there is fulki, there is noodles, there is pasta, there is pizza, है ना, मैनी मोर थिंग्स आर देयर, पाव भाजी. सो दीज आर द फूड विच इज़ कॉल्ड अनहेल्दी. ठीक है, इन्हीं को हम फास्ट फूड बुलाएंगे एंड देट आर अनहेल्दी फॉर आर बॉडी. सो वट आई हैव टोल्ड टू यू इज़ दैट वी शुड कीप आर बॉडी हेल्दी एंड क्लीन. आपको आपकी बॉडी कैसी रखनी है? हेल्दी एंड क्लीन यू शुड कीप आर बॉडी. हमें अपनी आपको या हमें हमारी बॉडी को हेल्दी और क्लीन रखना है. ईटिंग हेल्दी फूड एंड रेगुलर एक्सरसाइज. Eating healthy food and regular exercise. ठीक है, अब यहाँ पर अगेन देर इज़ रिटेन ईटिंग हेल्दी फूड एंड रेगुलर एक्सरसाइज हेल्प्स आर बॉडी टू स्टे हेल्दी. मतलब आपको अपनी बॉडी को हेल्दी रखने के लिए क्या करना होगा? सो फॉर टू कीप आर बॉडी हेल्दी, टू कीप आर बॉडी हेल्दी, अपने बॉडी को हेल्दी रखने के लिए, टू कीप आर बॉडी हेल्दी, ईटिंग हेल्दी फूड. ठीक है, आपको क्या करना होगा? यू नीड टू ईट हेल्दी फूड एंड ऑल्सो रेगुलर एक्सरसाइज. और आपको उसके साथ ही क्या करना है? सो यू नीड टू डू रेगुलर एक्सरसाइज. रेगुलर वर्ड मीन्स जो, रेगुलर मीन्स जो लगातार में करते हैं, या रेगुलर मीन्स जो डेली रिपीट डेली करते हैं, दैट इज़ वी कॉल रेगुलर. सो रेगुलर मीन्स इज When we are doing something daily, जो हम क्या करते हैं, हम daily करते हैं. जैसे कि आप daily brushing brush कर रहे हो, so it means you are regularly brushing. आप regular brush करते हो, मतलब आप daily brush करते हो. अब जैसे daily bath ले रहे हो, it means I will say you are regularly bathing. आप मतलब daily bath करते हो. ठीक है, regular मतलब word regular का meaning क्या होता है? जो चीज़ हम daily करते हैं, on that for that जो चीज़ हम डेली करते हैं उसके लिए हम क्या वर्ड यूज़ करते हैं? रेगुलर. अंडरस्टूड? नाउ आई एम टर्निंग द पेज. नेक्स्ट व्हाट वी हैव हियर, वैल्यूज एंड लाइफ स्किल्स. व्हाट वी हैव हियर, वैल्यूज एंड लाइफ स्किल्स. वी शुड ईट हेल्दी फूड टू कीप आर बॉडी हेल्दी एंड स्ट्रांग. वी शुड ईट हेल्दी फूड. हमें क्या करना चाहिए? हमें हेल्दी फूड खाना चाहिए टू कीप आर बॉडी हेल्दी एंड स्ट्रांग. अपने बॉडी को कैसा रखने के लिए? हेल्दी एंड स्ट्रांग. डू यू ईट क्लीन एंड हेल्दी फूड एवरी डे? सो हियर दे आस्क यू द वन क्वेश्चन कि क्या आप डेली हेल्दी फूड लेते हो? डू यू ईट डेली क्लीन एंड हेल्दी फूड? ठीक है,
क्लीन एंड हेल्दी फूड, जो फूड आप खा रहे हो दैट शुड बी क्लीन ऑल्सो, लाइक द प्लेट्स विच यू आर यूजिंग, द वेजिटेबल्स विच यू आर ईटिंग, दैट ऑल्सो शुड बी क्लीन. ठीक है, दैट इज कॉल्ड क्लीन फूड. ठीक है, नाउ सो आर यू ईटिंग डेली हेल्दी एंड क्लीन फूड? माई क्वेश्चन इज टू यू. सो फॉर दैट यू गो एंड चेक योर किचन. ठीक है, आप सभी के घर में किचन होगा. गो एंड चेक वेदर इट इज़ क्लीन और नॉट एंड हेल्प योर मदर इन क्लीनिंग. ठीक है, डोंट जस्ट गो एंड से टू योर मदर दैट मम मामा दिस इज इंट क्लीन. नॉट जस्ट ऑर्डर, डोंट जस्ट ऑर्डर, गो एंड हेल्प योर मदर. ठीक है, गो एंड हेल्प योर एल्डर्स इन क्लीनिंग. यू आर नॉट दैट मच स्मॉल. अब तो आप मेरे सारे बच्चे बड़े हो गए हैं ना आप सभी, सो यू कैन क्लीन ऑल्सो, यू कैन क्लीन द वेजिटेबल्स. एटलीस्ट दिस स्मॉल थिंग्स यू कैन डू बाय योर ओन. सो डोंट ऑलवेज जस्ट ऑर्डर, ट्राई टू हेल्प. अंडरस्टूड? नाउ नेक्स्ट वी हैव कीवर्ड्स. व्हाट वी हैव नेक्स्ट? कीवर्ड्स. तो हमें इस लेसन से कुछ न्यू वर्ड्स सीखने को मिलते हैं, दैट वी से कीवर्ड्स. सो हियर वी हैव वन सेंस ऑर्गन्स. सेंस ऑर्गन्स, मैंने सेंस के लिए आपको क्या बताया था? फीलिंग, है ना, व्हाट यू फील. सो सेंस ऑर्गन्स क्या हुआ? दे हेल्प अस फील द वर्ल्ड अराउंड अस. इट्स डब्ल्यू ओ आर एल डी, वर्ल्ड. ठीक है, डब्ल्यू ओ आर एल डी, वर्ल्ड. टी एच ई वाई, दे हेल्प अस फील, एफ डबल ई एल, फील द वर्ल्ड अराउंड अस. मतलब सेंस ऑर्गन्स क्या करते हैं? सेंस ऑर्गन्स हमारी हेल्प करते हैं फील करने में. क्या फील करने में? ऑल द थिंग्स विच आर देयर इन आर सराउंडिंग, जो हमारे सराउंडिंग में है. सराउंडिंग क्या होता है? द एरिया नियर यू वेर यू कैन सी मैनी थिंग्स ना, दीज ऑल द थिंग्स और द एरिया इज कॉल्ड सराउंडिंग. मतलब आप जहाँ इस समय बैठे हुए हो, इन योर रूम, वट यू कैन सी देयर, द रूम एंड द एरिया विच यू कैन सी. ठीक है, जो एरिया आपको दिख रहा है दैट इज़ योर सराउंडिंग. एंड बहुत सारी वहाँ चीज़ें रखी होंगी तो वो क्या कहलाएंगी? वो आपके सराउंडिंग में रखी हुई थिंग्स हैं. सो सराउंडिंग क्या हुआ? सराउंडिंग इज मीन, सराउंडिंग विल मीन द एरिया. सराउंडिंग से क्या मीन होगा? द एरिया. अडल्ट, अ ग्रोन अप पर्सन. अडल्ट कौन है? अ ग्रोन अप पर्सन. हु इज अडल्ट? अ ग्रोन अप पर्सन, मतलब जो ग्रो कर चुका है, जो ग्रो कर चुका है. दोज पर्सन वी कॉल्ड अडल्ट. हम उन्हीं को बुलाएंगे अडल्ट. नाउ नेक्स्ट वी हैव इज समरी. हमारे पास अगला क्या है? दैट इज समरी. वी डू मैनी थिंग्स यूजिंग द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ आर बॉडी. वी डू मैनी थिंग्स, हम बहुत सारी चीज़ें करते हैं यूजिंग द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ आर बॉडी, हमारे बॉडी के अलग अलग पार्ट्स को यूज़ करते हुए हम बहुत सारे चीज़ें करते हैं. जैसे आपको पता है योर हैंड, योर हैंड यू आर यूजिंग टू होल्ड थिंग्स. योर आइज, आइज आर ऑल्सो द पार्ट्स ऑफ द बॉडी ना. सो आइज यू आर यूजिंग टू सी थिंग्स, ईयर्स यू आर यूजिंग टू हेयर थिंग्स. तो मतलब आप के सारे बॉडी पार्ट्स जो हैं वो सभी किसी ना किसी वर्क के लिए हैं. ठीक है, इवन योर हेयर्स, दे आर ऑल्सो प्रोटेक्टिंग यू फ्रॉम मैनी थिंग्स. दैट इज़ वाई यू हैव हेयर ऑन योर स्किन. आपके स्किन में जो हेयर्स हैं वो भी आपको एक रीज़न से हैं, दैट इज़ प्रोटेक्शन. वो आपको प्रोटेक्ट करते हैं हेयर्स भी. ठीक है, तो इस तरह से हमारे बॉडी का हर एक पार्ट, हर एक पार्ट जो है वो क्या करता है? वो किसी ना किसी वर्क को करता है. आइज, ईयर्स, नोज, टंग एंड स्किन आर द फाइव सेंस ऑर्गन्स. आइज, ईयर्स, नोज, टंग एंड स्किन आर द फाइव सेंस ऑर्गन्स. तो आपको आपके फाइव सेंस ऑर्गन्स कौन कौन से पता है? दैट आर आइज, ईयर्स, नोज, टंग एंड स्किन. आई होप यू अंडरस्टूड. नाउ नेक्स्ट इज बेबीज ग्रो अप टू बिकम चिल्ड्रन. बेबीज ग्रो अप टू बिकम चिल्ड्रन. बेबीज ग्रो करते हैं. बेबीज क्या करते हैं? ग्रो करते हैं. और वो ग्रो करने के बाद क्या बनते हैं? सो दे बिकम चिल्ड्रन. वो क्या बनेंगे? चिल्ड्रन. बेबीज ग्रो अप टू बिकम चिल्ड्रन एंड चिल्ड्रन ग्रो अप इंटू अडल्ट. एंड चिल्ड्रन ग्रो अप इंटू अडल्ट. चिल्ड्रन ग्रो करते हैं तो वो क्या बनेंगे? दे बिकम अडल्ट. Okay, so here I am finishing this today's video. In our next video, we will solve the exercises and also question answer. Okay? And exercises you will solve in the book
and question answer in your notebook. So here I am finishing my today's video. So till then, take care of yourself, everyone. Bye bye.